हेलो दोस्तों। अगर आप लोगों ने कैंपफायर कुकिंग इन अनदर वर्ल्ड विथ माय अपसर्ट स्किल का सीज़न 1 देख रखा है तो आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है कि इसका सीज़न 2 7 अक्टूबर 2025 को रिलीज होने वाला है। और इस सीज़न पर हम लोगों को नए कैरेक्टर और नए फेमिलियर भी देखने को मिलेगा। और अगर आप लोगों ने इसका सीज़न 1 अभी तक नहीं देख रखा है तो जाकर सीज़न 1 पहले देख लीजिएगा, ताकि सीज़न 2 देखते वक्त आप लोगों को कोई कन्फ्यूज़न ना हो। और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, और ऐसा ही एनिमे रिलेटेड वीडियो चाहिए तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।